नमस्कार दोस्तों, डिक्टेशन शुरू करेंगे 3 सेकंड बाद। भ्रष्टाचार कैंसर के रोग की तरह है। पूर्णविराम। जिस प्रकार से कैंसर रोग को पूरी तरह से ठीक करना बहुत कठिन है, इसी प्रकार से भ्रष्टाचार को भी पूरी तरह से मिटाना आसान काम नहीं है। पूर्णविराम। हमारे प्रधानमंत्री ने इस कैंसर रूपी भ्रष्टाचार को समाप्त करने का जी तोड़ प्रयत्न किया है। पूर्णविराम। मुझे आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि वह इसमें अवश्य सफल होंगे। पूर्णविराम। इस संबंध में मैं कुछ उदाहरण सदस्यों के सामने रखना चाहता हूँ। यह भ्रष्टाचार किस प्रकार से फैलता है। पूर्णविराम। जनता को अपना काम कराने की जल्दी तथा गलत काम कराने से भ्रष्टाचार फैलता है। पूर्णविराम। यदि हमारे बड़े सरकारी अफसर तथा नेता चाहें तो यह भ्रष्टाचार समाप्त किया जा सकता है। पूर्णविराम। बाबू अफसर के नाम से भ्रष्टाचार फैलाते हैं तथा जब तक उनकी मुट्ठी गरम न की जाए फाइल को आगे नहीं बढ़ाते हैं। पूर्णविराम। चपरासी अफसर से मिलने के लिए अपना हाथ फैलाए रखता है। पूर्णविराम। इन सब पर कड़ाई से पेश आना चाहिए। सरकार को ऐसे कदम उठाने चाहिए जिससे कि भ्रष्टाचार से जनता को राहत की सांस मिले। पूर्णविराम। जनता के काम निपटाने में कोई ऐसी नीति अपनाई जानी चाहिए जिससे इसमें भ्रष्टाचार की गुंजाइश ही न हो। पूर्णविराम। सरकार को इस काम में जनता की पूरी सहायता करनी चाहिए। पूर्णविराम। सभी कार्यालयों में जनता के लिए संपर्क कक्ष बनाए जाने चाहिए। पूर्णविराम। पैराग्राफ चेंज। अध्यक्ष महोदय, अल्पविराम। इस देश के किसान को उसकी मेहनत का उचित मूल्य मिलना चाहिए। अल्पविराम। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है। पूर्णविराम। मैं इस सदन का ध्यान इस बात की ओर आकर्षित करना चाहता हूँ कि जब जब भी किसानों को दी जाने वाली सहायता की बात की जाती है तो यहाँ पर कभी भी कोई ठोस निर्णय नहीं लिया जाता है। पूर्णविराम। आश्वासन तो बहुत दिए जाते हैं कि हम किसानों को उनके द्वारा पैदा किए गए अनाज का उचित मूल्य देंगे। अल्पविराम। उन्हें वे सभी सुविधाएं देंगे जो शहरों में रहने वाले लोगों को मिलती हैं। अल्पविराम। किंतु मुझे दुख
के साथ कहना पड़ता है कि इस सदन में दिए गए आश्वासनों को कभी भी पूरा नहीं किया गया है। पूर्ण विराम। कई बार किसानों को बाढ़ से या सूखे से बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। अल्पविराम। उस समय सरकार की तरफ से उनको पूरी सहायता नहीं दी जाती है। पूर्ण विराम। एक तरफ तो किसानों को उनके द्वारा पैदा किए गए अनाज का उचित दाम भी नहीं मिलता है और दूसरी तरफ उनका बाढ़ और सूखे से बहुत नुकसान हो जाता है। पूर्ण विराम। ऐसी स्थिति में हमारे देश के किसानों को बहुत कष्ट उठाने पड़ते हैं। पूर्ण विराम। पैराग्राफ चेंज। मान्यवर अल्पविराम। महाराष्ट्र में किसानों के आंदोलन की बात हम सुनते हैं। पूर्ण विराम। बड़े दुख की बात है। पूर्ण विराम। जहाँ तक मुझे मालूम है वहाँ के किसानों को बहुत सारी सुविधाएं दी गई हैं। पूर्ण विराम। वहाँ के किसानों को दिए गए ऋण माफ कर दिए गए हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश के किसानों को इस तरह की सुविधा अभी तक नहीं दी गई है। पूर्ण विराम। मैं महाराष्ट्र के किसानों से निवेदन करना चाहता हूँ कि जो कुछ उनको दिया जा रहा है उससे उन्हें संतुष्ट होना चाहिए और देश के विकास में पूरी तरह से हिस्सा लेना चाहिए। पूर्ण विराम। मैं कृषि मंत्री जी से भी निवेदन करना चाहता हूँ कि वे देश के प्रत्येक राज्य के किसानों को दी जाने वाली सहायता के विषय में जानकारी प्राप्त करें और ऐसा उपाय निकालें जिससे कि कोई भी यह शिकायत ना होने पाए कि अलग अलग राज्यों में अलग अलग तरीके से किसानों को सहायता दी जा रही है। पूर्ण विराम। मैं माननीय मंत्री जी का आदर करता हूँ। पूर्ण विराम। मैं समझता हूँ कि उनके दिल में किसानों के लिए पूरी जगह है, लेकिन उनके लाभों को योजनाओं को अच्छी तरह से लागू भी करना होगा। पूर्ण विराम। स्टॉप। धन्यवाद।